हेलो गाइस, मॉर्निंग। कैसे हो दोस्तों? फिर आ चुके हैं नया सेकंड एपिसोड में। हाँ चलिए अभी शुरू करते हैं। ये कॉल्स वगैरह प्लान्स इधर की, इधर आपका ये थ्रेड सिल देके ये सब आपका रेडी किए हैं। इसको भी कटिंग हो रहा है, ये भी नीचे आएगा। ये सब कर दिए हैं। यहाँ पे भी देख सकते हो दूसरा बाथरूम में ये भी हो चुका है, इसका भी कटिंग हो रहा है। ये पैन को भी खोलना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि इसका कनेक्शन पाइप पीछे है जो ये नहीं हो रहा है। इसको खोलने के बाद ही होगा इसका। ये एंगल स्टॉक भी चेंज हुआ है। लॉन्ग बॉडी भी कॉक था, इसको एंगल स्टॉक में परिवर्तन किया। अब ये तीसरा बाथरूम है। ये भी कटिंग होकर इधर होगा। ये गीजर इधर आएगा। इसको भी कल ठीक किए, ये लगवाए, बेसिन लगवाए, नीचे का वो भी कनेक्शन पाइप भी किए, थ्रेड से लगवाए, फिर ये सब करना पड़ा दोस्तों। ये 2-in-1 लॉन्ग बॉडी ये थोड़ा ठीक ही है, लेकिन थोड़ा हाइट होने से ठीक होता। इसका कनेक्शन पाइप भी लगा चुके हैं। चलिए अभी चौथा बाथरूम है। One eternity later. सो दोस्तों सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर देना। इसका भी कटिंग हो गया है, ये भी थोड़ा नीचे आएगा, ये गीजर भी इधर आएगा। सो दोस्तों मोटा मोटी कंप्लीट हो गया है, 1-2 बाथरूम। अभी आपको दिखाते हैं। पहले गीजर था ये साइड में, अभी आ गया है ये साइड में। यहाँ पे ग्लास लग चुका है। यहाँ तक भी लग चुका है, देख सकते हो। पहले था इस तरह बहुत छेद, देख सकते हो। अभी इसको यहाँ पे कर दिया हूँ। वैसे ही यहाँ पे ग्लास आ गया है। A few moments later.
2,000 years later.